देखें भाई, दुबई में भी पानी भरता है, बारिश का पानी है ये सारा, टोटल बारिश का पानी है। मेट्रो स्टेशन है, एयरपोर्ट फ्री जोन, और ये रास्ता देख सकते हैं आप लोग, ये सारा बारिश का पानी है। सामने से बस आ रही है और यहाँ लोग खड़े हैं, सामने से गाड़ी आ रही है, बस टर्न हो गई। पानी देख सकते हैं, दुबई में भी भाई पानी भरता है। देख लें, पाकिस्तान को ही समझते थे सब, दुबई में भी बहुत पानी भरता है।